जो जड़ ग्राम लोकसभा से उन्होंने किया है सी कि पार्टी और जो सपोर्ट में है प्रधान पार्टी तो मैं बहुत ही खुश हूँ क्योंकि तो मैं ऐसे कामों से पहले से मैं जुड़ी हुई थी जब मैं ग्रेजुएशन कर रही थी उस टाइम से मेरा पढ़ाई हुआ है आ, महुलिया उच्च विद्यालय से मैट्रिक पास की हुई उसके बाद इंटर और बी ए घरशिलाज से उसके बाद मेरा मास्टर डिग्री कॉपरेटिव कॉलेज जमशेदपुर से हुआ इस पढ़ाई के साथ साथ मैं जॉब करती थी यूनिश्वर का एक प्रोग्राम था जो रेडियो प्रोग्राम था उसमें तो उसमें मैं काम करती थी और उसमें जो काम था वो गाँव के इशूज़ के ऊपर हम काम करते थे गाँव में जाते थे और गांव में जो भी सेंसटिक इशू आता था हम लोग उसके ऊपर प्रोग्राम करते थे और लोगों को समझाते बाकी सरकारी स्कीम के ऊपर भी हम लोग काम करते थे गाँव वाले से इंटरव्यू लेते थे, थे कि वो इस फैसिलिटी को उसको तो मिल रहा है कि नहीं अगर नहीं मिल रहा है तो क्यों नहीं मिल रहा है बाकी जाके ब्लॉक में भी बात करते थे कि क्यों नहीं मिल रहा है इस तरह का प्रोग्राम कर चुके हैं सबसे पहले दो में पंचायत में इलेक्शन नहीं हुआ था लेकिन जो आम जनता का समर्थन मिला था अनाउंसमेंट हुआ था पूरा पंचायत में दल पंचायत में जल से या और था जो झारखंड सरकार का मतलब पंचायत के लिए झारखंड सरकार का एक प्रोग्राम था तो उसमें मैंने कांटेस्ट किया था तो उसमें भी मैं पंचायत आम जनता के समर्थन से मैं जीती थी और मुझे काम करने को मिला वाटर एंड सैनिटेशन के बारे में जो पेयजल होता है उसके बारे में और सैनिटेशन के बारे में तो आ, मैं उसमें भी जीती और 2011 से लेकर मैं पंद्रह तक जो यूनिसेफ का जो प्रोग्राम में मैं काम कर रही थी तो उसमें मेरे को बहुत अच्छा एक मौका मिला काम करने का एक महिला के साथ मिला एक स्टूडेंट के साथ मिला आ, मैंने किशोरी मैं बालिका जो आ, जो सेवन एट से पढ़ते हैं बोलेंगे मतलब चौदह से लेकर चौदह से लेकर बीस पच्चीस के उम्र में जो होते हैं उसके साथ भी हमने बहुत काम किया जैसे आप आप लोग हाल कल परसों ही एक छपा था पेड वोमैन तो ये रियली है तो झूठ नहीं है हमने काम किया है ऐसे बालिका को इकट्ठा करके जो हमको लगता था जो सबसे सेंसेटिव इशू था उस टाइम उस टाइम में तो इसमें मैंने काम किया है आ, बाटे भी है जो छपा था पेडमैन और सच ही है और बाकी जो चाइल्ड एकदम छोटा बच्चा को यूनिसेफ का जो प्रोग्राम है उसमें तो चाइल्ड को लेकर होता है चाइल्ड प्रेग्नेंट वोमन है उन और सैनिटेशन तो उसमें मैंने काम किया है उसके बाद मेरा शादी हुआ 2015 में तो जिसमें मैं पंचायत से मैं जीती थी उसमें मैंने रिजाइन कर दिया क्योंकि मेरा वेस्ट बंगाल में शादी हो गया और दो में मैंने पंचायत चुनाव लड़ी उसमें मैं मेम्बर भी हूँ इस तरह से हमको सी पार्टी के साथ काम करने का मौका मिला ससुराल में पहले से सी करते थे जो मेरा हस्बैंड का दादू था उस टाइम से करते थे वो लोग और सी के साथ बहुत ज़्यादा लोग अटैचमेंट है बहुत ज़्यादा मतलब मे, मेरा जो गांव है उसमें ज़्यादातर सी पार्टी ही है ओलो सी पी समर्थित है तो हमको भी अच्छा लगा जब मैं स्टूडेंट के स्टूडेंट uh, लाइफ से ही मैं सीपीएम पार्टी के बारे में मैं जितना जानती थी उसका जो नीति है उसका जो सिद्धांत है मुझे बहुत पसंद था जब मुझे मौका मिला 2023 में तो मैं क्यों छोड़ूँ फिर मैं चुनाव लड़ी और पंचायत से मैं जीती भी और आज हो सकता है मेरा काम को देख के पार्टी ने मुझे सिलेक्शन किया छाड़कर लोकसभा सीट से और मैं आज प्रार्थी हूँ बोला जाए तो मैं बहुत बड़ा सेलिब्रिटी भी नहीं हूँ कि मैं सोशल मीडिया में फेमस रहती हूँ ऐसा कुछ भी नहीं हूँ मैं एकदम साधारण सा परिवार से हूँ एकदम गरीब परिवार जंगल के अंदर मेरा घर है कोई शहर से नहीं हूँ फेमस नहीं हूँ जैसे अदर्स पार्टी जो टीएमसी है बीजेपी पार्टी वो लोग तो आप लोग देख ही रहे हैं वो लोग जो प्रार्थी करते हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं सेलिब्रिटी होते हैं वो लोग को करते जिसके पास पैसे है लेकिन मैं एकदम गरीब हूँ और यही परिचय सी पी, ए, सी पी का परिचय है कि वो लोग भेदभाव नहीं करते हैं। कि कौन अमीर है कौन बहुत फेमस है सेलिब्रिटी है उसको आ, प्रार्थी करें ऐसे बिल्कुल नहीं है आ, हम बहुत गरीब है साधारण परिवार से फिर भी हमको प्रार्थी किया है बहुत अच्छा मुझे मौका मिला है और ऐसे में पहले से आ, मेरा मन था कि मैं काम करूँ और जब अभी हमको प्रार्थी किया तो मैं एकदम मन लगा के जो एकदम सच्चे मन से मैं काम करना चाहती हूँ लोगों के लिए आ, मैं एस से बिलोंग करता हूँ और अभी ही जो देश में जल रहा है एस सी के साथ सिर्फ एस सी के साथ नहीं ये जो टी और बीजेपी है आ, एक का मैं बात नहीं कर रही हूँ दोनों का ही बात कर रही हूँ अभी ए, मेरा लड़ाई जो है वो सिर्फ दूरनीति के साथ नहीं है ये जो लोक जो है एकदम खतरे में है बोला जाए तो जो बीजेपी सरकार है अभी बात कर रहे हैं इस बार चार चार सौ पार यानी कि वो चाहते हैं कि पैसे के दम पर ऐसे तो पब्लिक उसको सब पसंद नहीं करते हैं पैसे के दम पर जितना चाहते हैं और संसद में ताकि सिर्फ उसी का मेंबर रहे कोई कानून पास कर सके और इस डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर का जो संविधान है उसको हटा सके इस तरह का जो लोकतंत्र खतरा में है तो मैं चाहती हूँ मैं लड़ूँ और जीतूँ और कम से कम मैं जो लोकतंत्र को मैं बचा सकूँ और इसके साथ इसके लिए मेरे साथ पूरा जन्मगना है इसमें कोई सवाल ही नहीं उठता है और रही बात एस सी का आप लोग देख रहे हैं कुछ दिन पहले जो राम मंदिर भैर राम मंदिर का उद्घाटन हुआ जो देश का हम लोग बोलते हैं कि एकदम सबसे पहला व्यक्ति जो तीनों सेना का जो सर्वज अगर सेनापति बोलेंगे तो वो राष्ट्रपति और हम उनका एस टी है द्रौपदी मुर्मू जब द्रौपदी मुर्मू बैठी राष्ट्रपति की सीट पर मैं भी बहुत खुश थी कि चलो एक एस टी सीट राष्ट्रपति के पद पर, पर बैठे हुए हैं जो पिछड़े हुए एस सी एस टी के लिए कुछ करेंगे मैंने ऐसे एस, सोचा था मैं अपना सोच बता रही थी लेकिन जब देखा गया भेदभाव तो वहाँ से ही शुरू हुआ जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ लेकिन वहाँ पर राष्ट्रपति नहीं बुलाया गया क्यों क्योंकि एस टी है ये जो मणिपुर में इतना बड़ा दांगा हुआ निर्वस्त्र करके लड़कियों को घुमाया गया लेकिन एक औरत होने के नाते राष्ट्रपति कुछ नहीं बोली क्योंकि राष्ट्रपति वो अपने पद का भी जो जिस पद में बैठी हुई है वो सही से वो इस्तेमाल नहीं कर सकती वो बीजेपी का कट है वो कुछ बोल ही नहीं सकती एक औरत के नाते जब एक ड्राइव के ऊपर अटैक हो रहा है उसके साथ जो अन्याय हो रहा है एक औरत यहाँ पे कैसे चुप हो सकती है वो तो जरूर बढ़ती लेकिन नहीं बोलेंगे क्योंकि वो एक कठपुतली है आ, हमको लगता है ये अभी जो आ, बीजेपी और टी एम सी हम ए, पहले बोले हैं कि हम एक का बात नहीं कर रहे हैं ये लोग दोनों साथ में हैं आ, यहाँ पे टीएमसी का हाथ पकड़ के बीजेपी आए हैं ये लोग जो बाहर में चिल्लाते हैं ये वो कर रहे हैं और बीजेपी ये कर रहे हैं टी एम सी ये कर रहे हैं बिल्कुल नहीं वो दिखावा है वो लोग साथ में ही है आ, अंदर अंदर से साथ में है और मोदी है दीदी है उसका बहन जैसे है इसीलिए आप लोग देखे हैं आज अगर इस पार्टी में है टी में है आ, अगर बात करें पन्ना टुडू का मान लीजिए अभी बीजेपी में है क्या पता उसको पसंद नहीं आया कल आप देखेंगे अभी तो नॉमिनेशन भी नहीं हुआ है हो सकता है टीएमसी में रहेगा आप लोगों को भी पता नहीं चलेगा शाम को पता चलेगा नहीं अगर आप बीजेपी की तरफ से अगर उसमें गए इंटरव्यू लेने तो नहीं तो नहीं है बीजेपी में नहीं है टी में है। इस तरह से है आज अगर यहाँ है शाम को यहाँ है कल वहाँ है इस तरह की पार्टी होगी एक दूसरे टीएम पार्टी ऐसे नहीं करते ये अपने देश के लिए लड़ते हैं लोकतंत्र को बचाने के लिए लड़ते हैं गरीब लोगों के लिए लड़ता है बस मेरा भी यही लड़ाई है जो इस देश में है जो जितना भी एस सी है जो एकदम से गरीब है जो मेहनत करके कमा रहे हैं खा रहे हैं बस मैं उसके लिए लड़ रही हूँ जो बेरोजगार युवक युवती है मैं उसके लिए लड़ रहा हूँ जो महिला के साथ अत्याचार हो रहा है मैं उसके लिए लड़ रहा हूँ और मैं ये मेरा जीत में मैं जो लड़ रही हूँ मेरा अकेले का लड़ाई नहीं है मैं अगर जीतूंगी तो मैं समझूंगी कि जितना भी यहाँ शोषित हो रहे हैं इस भारतवर्ष में उसके लिए मैं लड़ रही हूँ ओ लोगों का जीत होगा ये जो आप लोग शासन देख रहे हैं ये एकदम अंग्रेज का शासन से एकदम मिलता जुलता है एकदम मिलता जुलता है बस नीति ये लोगों का एक के नाम अलग है 1905 में लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था बंगाल में विभाजन के लिए फूट डालो और शासन करके नीति चलाया था मोदी सरकार भी वही कर रहे हैं हिंदूवादी राम मंदिर का निर्माण किया लेकिन बाकी जो ट्राइव के साथ अत्याचार हो रहा है उसमें कहाँ बोल रहे हैं और ही बोल रहे क्योंकि वो हिंदूवादी करते हैं इलेक्ट्रोल बॉन्ड के नाम पर इतना सारा पैसे समेटे हैं उस पैसे के दम से लड़ रहे हैं लोगों को पैसे, पैसे दे रहे हैं उसका अधिकार छीन रहा है इंसान का जो वोटिंग करने का जो अधिकार है ना वो भी छीन रहे हैं पैसे के दम पर पैसे दे रहे हैं वोट ले रहे हैं

देख मैने मानुषे भूल होते ही से किंतु अखन बुझे कि मैं हमें कि भूल कर माने शास्त्र देखे ये भूल तो ब्रह्मा देवताओं करे महि सासुर के से वर वरदान किया था कि तपस्या करके के जो वर वरदान किया था कि मैं इस संसार में सबसे अमर हूँ, मेरे को कोई नहीं मार सकता है लेकिन माँ दुर्गा ने उसको संहार किया कि नहीं समझ गया कि नहीं कि वो एक गलत के लिए अपना वर मांगा था आदमी भी सेम ऐसी एक तो साधारण आदमी है भूल हो ही सकता है लेकिन अब समझ गए हैं आदमी ये जो आप बंगाल में देख रहे दो हजार से रोजगार ही नहीं है पूरा सौ दिन का रोजगार बंद कर दिया है जो सी पार्टी जो 61 मेंबर थे उस टाइम पार्लियामेंट में जब पास किया था सौ दिन का काम जो पास किया था अभी बंद कर दिया है झेल खोल रहे हैं हम लोग जैसे साधारण आदमी चल रहे हैं कोई नेता मंत्री नहीं चल रहे आदमी समझ गए अब देखिए आएगा लाल झंडा कोई आना ही नहीं देश को बचाना है लोकतंत्र को बचाना है लाल झंडा को आना ही एस टी संरक्षित तो आसने আইএম তথা বাম ফ্রন্টের প্রার্থী হিসাবে সোনামণি টুডু প্রতিদ্বন্দ্বিতা করবেন আমরা আনুষ্ঠানিকভাবে এই প্রেস কনফারেন্স করছি তার কারণ হচ্ছে যে বিরাট নাম কলা একজন প্রার্থী এক বাক্যে যারা সবাই চেনেন এমন প্রার্থী আমরা করিনি একদম মাটি থেকে তুলে আনা সাধারণ ঘরের মেয়ে নিজের চেষ্টা করে বেঁচে থাকার লড়াইটা করছেন স্বাভাবিকভাবে এই নির্বাচনের মাধ্যমেই তার পরিচয়টা মানুষের কাছে পৌঁছাবে আজকে যেহেতু ঝাড়গ্রাম শহরে প্রথম প্রচারে অংশগ্রহণ তাই আনুষ্ঠানিকভাবে আমরা এটা ঘোষণা করতে চাই যে আজ প্রচার শুরু করলেন টানা না এই প্রচারটা আমরা পারি আমি দ্বিতীয় আর একটা কথা বলি সেটা হচ্ছে অন্য যে দলগুলোর সঙ্গে আমাদের প্রতিদ্বন্দ্বী প্রতিদ্বন্দ্বিতা তারা অনেক বড় দল অনেক টাকার মানে প্রশাসন চালায় বলে এদের হাতে এটা আপনারা লক্ষ্য করছেন যে কেন্দ্রে ক্ষমতাসীন বিজেপি দল তাদের হাতে যতগুলো হাতিয়ার আছে সবগুলোকে এই নির্বাচনে ব্যবহার করছে ইডি সিবিআই ইনকাম ট্যাক্স অন্য তদন্তকারী সংস্থা মিডিয়া বিপুল পরিমাণ অর্থ আছে বলে তারা একটা করবার চেষ্টা করছে কোনো রাজনৈতিক দলের অ্যাকাউন্ট পর্যন্ত ফ্রিজ করে দেওয়া হচ্ছে যাতে তারা টাকা তুলতে পারে

গণতন্ত্রের বিরোধী পরিসরটাকে কতটা সংকুচিত করা যায় নাগরিকদের অধিকার কতটা কমিয়ে দেওয়া যায় তার একটা চেষ্টা হচ্ছে আমাদের দেশের সম্পদ বৃহৎ হয়ে যাচ্ছে আপনি যদি কোনো একটা বছরের বাজেট দেখবেন তাহলে সাধারণ মানুষের জন্য এই সরকার কি বাজেটে বরাদ্দ করেছেন আর এই অসাধারণ যারা আম্বানি আদানির মতো করে। তাদের কত টাকা ট্যাক্স ছাড় নিয়েছে বন্ডের মাধ্যমে কিভাবে তারা টাকা তুলেছে এখানে আমরা যারা আছি তাদের মধ্যে অনেকেই কোভিডের থেকে বাঁচবার জন্য কোভিশিল্ডের ইনজেকশন করেছে ইনস্টিটিউট কোভিশিল্ড যার প্রধান প্রবক্তা ছিলেন আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদি কোভিশিল্ড এখন দেখা যাচ্ছে এই কোভিশিল্ড ওষুধ কোম্পানির মধ্যে সব থেকে বেশি টাকা বিজেপি ফান্ড অন্তত তিরিশটা ওষুধের কোম্পানি তারা বিজেপি ফান্ডে টাকা দিয়েছেন আর কালকেই হাতে হাতে আপনি দেখুন আটশো টাকা অর্থাৎ ওষুধের দাম নিয়ন্ত্রণ করার সরকারের যে ক্ষমতা সেই ক্ষমতাটা ওরা প্রত্যাহার করে দিয়েছে আপনার আমার সাধারণ মানুষের পকেট কেটে তার থেকে বহু গুণ টাকা এরা রোজগার করছে তাহলে টাকা রোজগার করতে গেলে কি করতে হবে তৃণমূলের ফান্ডে টাকা দাও বিজেপির ফান্ডে টাকা দাও এই যে রটারি কোম্পানি যার মালিকের নাম শুনলে মনে হবে ল্যাটিন আমেরিকা থেকে এসছে শান্তি এবং মার্টিন লটারি এজেন্ট কোম্পানির মালিক পাঁচশো বিয়াল্লিশ কোটি টাকা দিয়েছে আমি ওদের ওয়েবসাইট চেক করে দেখছিলাম যে এক বছরে কত লাভ হবে দেখা যে একশো কোটি টাকাও লাভ হয় না সে পাঁচশো পশ্চিমবাংলার আমাদের সন্দেহ হচ্ছে গরু পাচারের টাকা রেশন বিক্রির টাকা একশো দিনের কাজের টাকা বালি কয়লা পাচারের টাকা এই টাকাও কালো টাকা সাদা হচ্ছে লটারি মালিকের হাত দিয়ে কিনা নির্বাচনী বন্ডের মাধ্যমে কিনা সেটা এখন ভেবে দেখার মতো বিষয় কিন্তু এই আবেদ দলগুলো যে টাকার পাহাড়ের উপর বসে আছে তার সঙ্গে লড়াই করতে হবে আমাদের পার্টি সোনামণি টুডু প্রার্থী তিনি আমাদের প্রতিনিধি হিসাবে লড়ছেন কিন্তু লড়াইটা জনতার লড়াই গণতন্ত্রকে বাঁচানোর লড়াই অধিকারকে রক্ষা করার লড়াই সংবিধানকে টিকিয়ে রাখার লড়াই আর ভবিষ্যতে যে সরকার আসবে তাদের মুখটা কর্পোরেটের দিক থেকে আম জনতার দিকে ঘুরিয়ে দেওয়ার লড়াই সে লড়াইটা করতে হলে যে পার্টি লড়াই করতে পারে যে পার্টি ইলেকটরের বন্ধে কোনো টাকা পয়সা নেয় না যে পার্টি নিজের গাঁটের পয়সা খরচা করে বেশি হোক আমরা এই লড়াইয়ে চিন্ত সেই মানসিকতা নিয়ে আমরা শুরু করেছি যেহেতু প্রার্থী আজকে বলবেন প্রধানত তাই আমি বলবো বলব তার কথা একটু আপনার